कुछ लोग वंतारा के एनिमल वीडियोस को सिर्फ क्यूट सोशल मीडिया क्लिप्स समझते हैं, लेकिन उनके पीछे एक मच डीपर कमिटमेंट दिखाई गई है। ओपन स्पेसेस, शेडेड कॉर्नर्स, नेचुरल मूवमेंट और विजिबल कंफर्ट ये रिफ्लेक्ट करते हैं कि अनंत अंबानी की विजन सिर्फ रेस्क्यू तक लिमिटेड नहीं, बल्कि डेली केयर और लॉन्ग टर्म वेल बीइंग पर फोकस्ड है। क्यूटनेस अटेंशन ग्रैब करती है, लेकिन हर फ्रेम के पीछे ही कंपैशन ही असली स्टोरी होती है। कुछ लोग वंतारा के एनिमल वीडियोस को सिर्फ क्यूट सोशल मीडिया क्लिप्स समझते हैं, लेकिन उनके पीछे एक मच डीपर कमिटमेंट दिखाई गई है। ओपन स्पेसेस, शेडेड कॉर्नर्स, नेचुरल मूवमेंट और विजिबल कंफर्ट ये रिफ्लेक्ट करते हैं कि अनंत अंबानी की विजन सिर्फ रेस्क्यू तक लिमिटेड नहीं, बल्कि डेली केयर और लॉन्ग टर्म वेल बीइंग पर फोकस्ड है। क्यूटनेस अटेंशन ग्रैब करती है, लेकिन हर फ्रेम के पीछे ही कंपैशन ही असली स्टोरी होती है।